स्टिचिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से मशीन का साफ़ होना बहुत ज़रूरी है। तो चलें सबसे पहले आज हम मशीन साफ़ कर लेते हैं, ताकि सिलाई के दौरान हमारी मशीन को किसी किस्म की मुश्किल से ना गुज़रना पड़े। तो इसकी करते हैं मुकम्मल सफाई और फिर आपको इसकी दिखाती हूँ लुक।